गाइस आज है 10 तारीख और कल आए थे हम लोग रघुपुर फोर्ट पे ट्रैक करने। और ये है आज मॉर्निंग का यहाँ का वेदर। लुक एट दिस, बारिश। यहाँ रात भर बारिश हुई है गाइस। ना ही सनराइज मिला ना ही सनसेट मिला। तो यहाँ है कुछ वेदर का हाल।